सुप्रभात सभी को। हाँ, ये सुबह का ही वक्त है, लेकिन घनघोर घटा के चलते ये शाम के वक्त जैसा प्रतीत हो रहा है। लेकिन दोपहर तक आते आते थोड़ी सी धूप खिली थी, तो मैं और माता श्री आगे छत पर अपने कपड़े सुखाने के बाद मैं बैठ जाती हूँ सुहावने मौसम का लुत्फ उठाते हुए अपनी पुस्तक पढ़ने के लिए। प्रकृति के बारे में अध्ययन करते करते शाम हो जाती है और शाम होते होते वापस घनघोर घटा छाने लगती, तो मैं जल्दी से इंद्रदेव से इस सुहाने मौसम के लिए धन्यवाद करते हुए वापस आ जाती हूँ घर पे।